वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। ਵੀਰ ਜੀ मैं बहुत दवाइयां खाधियां मैडिकल तो भी डॉक्टरों तो भी मैनू खंघ का ते साह का पूरा फर्क नहीं कितों ही पैंदा। जो मैं आन के वीर जी को दवाई खाधी खंघ का भी हर एक पेट का भी फर्क पिया, हर एक चीज़ का फर्क पिया। पिंड मेरा खालसा भी है, जिला तरन तारण मेरा वीर जी। 6 महीने दवाई खाधी वीर जी, कभी कितों सावड़ी साहब में खाधी, फतेहां तो भी खाधी, तरन तारण में दवाई खाधी, पर मैनू खंघ का पूरा फर्क नहीं रहेगा। इतों जो मैं आन के दवाई खाधी 15 दिनों की दवाई मैं करी, 15 दिनों बाद मैं फर्क जा पाया, 1 महीने के मैनू पूरा फर्क पै गया।